अस्सलाम वालेकुम। अच्छा भाई, ये बैट आया है, कोकोनट वुड है इसकी, साकी ब्लैक कोबरा 2021 एडिशन है। ठीक है, ये हमारे आकिब भाई है, उन्होंने बैट भेजा है कि इसका जो वेट है वो ज़्यादा है और इसका वेट कम करना है, लेकिन बैट जो है ना उसका बैलेंस भी ना ख़राब हो और बैट का वेट भी कम हो जाए। चलें देखते हैं कि इसका वेट है कितना। जी। अच्छा, इसका वेट 850 ग्राम है, 851। चले देखते हैं कि इसका वेट कितना कम हो सकता है, ताकि इस बैट का बैलेंस भी ना